नासा ने ब्लैक होल की आवाज रिलीज की है जो बेहद डरावनी है। पहले लोग मानते थे कि स्पेस में आवाज नहीं होती और ना ही ब्लैक होल में आवाज होती, लेकिन ऐसा नहीं है। आकाश गंगा में इतने प्रकार की गैसें होती हैं जिनके घर्षण के कारण उनमें से आवाज निकलती है। अब ये आवाज स्पेस में ट्रेवल कैसे करती है, क्योंकि निर्वात में ध्वनि ट्रेवल नहीं कर सकती, लेकिन नासा ने ये आवाज रिकॉर्ड कैसे की। तो आइए हम इसको जानते हैं। इससे पहले हम देख लेते हैं इस वीडियो। जिस ब्लैक होल से रिकॉर्ड की गई है, ये आवाज रिकॉर्ड की गई है, वह ब्लैक होल पार्सियस गैलेक्सी क्लस्टर में मौजूद है। यह लगभग 1.1 करोड़ वर्ष प्रकाश चौड़ा है और यह हमारी धरती से 20 करोड़ प्रकाश वर्ष दूर यह ब्लैक होल मौजूद है। यहाँ पर वैज्ञानिकों ने ब्लैक होल की आवाज को कैसे रिकॉर्ड किया गया, क्योंकि वैक्यूम में किसी भी तरह का कंपन नहीं होता। ऐसे में आवाज की लहर पैदा तो होती है पर हमें सुनाई नहीं देती। इसलिए ज्यादातर लोग यही मानते हैं कि स्पेस में साउंड ट्रेवल नहीं करता। लेकिन हम आपको बता दें कि वैज्ञानिकों ने जिस ब्लैक होल की आवाज रिकॉर्ड की है, इसकी स्केलिंग की गई है। जो हम असल आवाज सुन रहे हैं, रिकॉर्डिंग जो हम आवाज सुन रहे हैं, यह असली फ्रीक्वेंसी से लगभग 1440 लाख करोड़ से 2880 लाख करोड़ गुना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की सुन रहे हैं। मतलब उसको स्केलिंग करके उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाई गई है ताकि हम उसे सुन सकें। नॉर्मली अगर कान से सुना जाए तो इसको नहीं सुना जा सकता, लेकिन साइंटिस्ट ने उसकी स्केलिंग की है ताकि उसे हम सुन सकें।